अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बनाए हैं चाय के टाइम पे या आलू पेटीज। माशाल्लाह से बड़े मज़ेदार बनते हैं। हमारे यहाँ जब भी आलू की सब्ज़ी बच जाती है हम ये ज़रूर बनाते हैं। अंदर भर रखा है हमने। माशाल्लाह से सबकी फेवरेट है हमारे घर में। आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और दुआ में याद रखिए। ये मिलती है एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।